गुरुदेव ने कारण बिन रघुनाथ कृपाला बिना कारण है कारण बिन रघुनाथ कृपाला तुम कुछ करो कुछ सेवा करो कुछ सम्मान करो कुछ ऐसे परमार्थ करो तो तो गुरु लोग देते ही है मगर बिना कारण जाके ऐसा सिर धरो तो आपकी डोक में आपके गर्दन में दोरी कंठी भी डाल देते हैं फिर बोलते हैं कि बैठो भाई अभी मैं मंत्र लिख देता हूँ वो मंत्र को भी याद करो तुमको बहुत चिंतवन करने से मनन कर से, करने से बहुत ही बहुत स्फूर्ति होगी तुम्हारे चितमन को बहुत ताजगी मिलेगी तुम्हारा थकावट दूर हो जाएगा तुम्हारे भीतर में जो चेतना पड़ी है वो बड़ी जोर से इनकी ऊर्जा के साथ जाग जाएगी। ये सब मंत्र कारण बिन रघुनाथ कृपाला से गुरु लोग बिना कारण कृपा करके अपन को दिए हुए ये सब मंत्र है ये चिल्ला चिल्ला के मैं बोल रहा था कि छोटी सी बात है आप साफ हृदय करके सुनो तो वो सुनने के पीछे मेरा हार्द क्या था एक ही बात करने का था कि ये मंत्र ये है ये मंत्र ये है यहाँ से ये मंत्र है यहाँ से ये मंत्र है बार बार यहाँ के मैं आपसे हर एक आदमी को नहीं समझा पाऊँ हाँ तो ये बात एक वहाणी में आपसे की गई है कि मंत्र इतने अनमोल है सोच समझ के इनको बिठाना चाहिए अगर इनमें कोई गलती हो जाए कुछ समझ में नहीं आए ना आए तो हमसे भी पूछा करो और हमसे कुछ अगर मैं नहीं समझूं तो मैं बिना रोक टोक आपको गुरुदेव के पास ले जाऊंगा मैं ऐसा धमंडी भी नहीं हूँ कि मैं ही समझता हूं ऐसा बातें नहीं करता हूं कि मैंने कुछ सब कुछ पता है ऐसा नहीं सब कुछ दिया हुआ है हमारे महाराज श्री ने दिया हुआ है जो आपको भी दिया हमको भी दिया हमारे एक गुरु भाई अभी इधर आए हमारे सामने बैठे हम तीनों आदमी बैठे थे तो उसी टाइम हमको ईशान जो आपको बता रहे ना वो शान हमको उसी टाइम बताई थी वो आज हमारे सामने है आज वो फर्स्ट क्लास कोर्ट में मजिस्ट्रेट है उनको पता ही नहीं मैं कौन हूं इतना बड़ा लॉर्ड हूं इतना बड़ा हमको डिग्री मिला हुआ है तो भी आपके सामने इधर आके बैठे से मैं कोई ऐसा आपको बता नहीं रहा हूं कि इतनी बड़ी बात है मैं बोल रहा, रहा हूं मैं कह रहा हूं मंत्री इतना भारी है हाँ इनको कर ले जैसा है वो मंत्र ऐसा है बाजारू चीज नहीं है ऐसे मोल बिना मिला है ना आपके पास कुछ मांगा नहीं है ना ये कोई शिविर को ऐसा है तीस रुपया के पचास रुपया भरो वैसा तो आपके साथ कोई बर्ताव नहीं है ना अब शायद कुछ दो अगर नहीं दो ऐसे आपको कभी लाचारी के परवस्था से हम बोले भी नहीं है कि मंत्र का कुछ दिया अरे मंत्र का क्या दो तुम्हारे पास है क्या मंत्र के वजह तुम क्या दो देने का क्या जो कुछ है सब उन्हीं का है उन्हीं में से लेके कुछ दो तो उन्हीं का है तो फिर क्या दो तुम खुद ही गुरुदेव के शरण में जाके पढ़े हो तन मन धन तीनों बात आपने गुरुदेव के शरण में छोड़ दिया फिर आप आपके पास है क्या तन मन धन मन जो सोच रहे सब मन की क्रिया है तन ये बॉडी में लगती हुई इंद्रिया सब क्रिया बॉडी का है धन तुम्हारे आसपास में लगी हुई संपत्ति जो संपदा है वो सब तुम्हारे वजह से मिली तुम्हारे पुरुषार्थ से मिली तुम्हारे प्रारब्ध से मिली हुई वो तुम्हारी संपदा है तीनों तुम गुरुदेव के शरण में छोड़ दिया तन मन धन तीनों छोड़ दिया बाद में तुम्हारे पास कुछ नहीं तो फिर गुरुदेव क्या आपके पास अपेक्षा रखे कुछ तुम तुम दो हमको तन मन धन तीनों दे दिया जैसे छत्रपति शिवाजी महाराज ने रामदास जी के शरण में सौंप दिया मेरा मुझ में कुछ नहीं जो कुछ है सो तेरा मेरा मुझ में कुछ नहीं जो कुछ है सो तेरा तेरा तुझको सौंप दिया अब क्या लगे मुझको मेरा मेरा है ही नहीं कुछ रामदास जी ने बोला कि बेटा सब राजपाठ अब मेरा है ना गुरुदेव बोला आपका है आप तो बोला बेटा मैं बोलूं वैसा तुम करोगे न अवश्य करूं गुरुदेव जो शिवाजी बोलते हैं तो देख बेटा अभी से राजपाठ मेरा है और तू मेरा नौकर है राजपाठ मेरा है तू मेरा नौकर है इसको संभालो अच्छी ड्यूटी बजाओ जैसे मैं राम मंडी का वॉचमैन हूं अभी जैसे मैं राम मंडी का वॉचमैन हूँ गुरुदेव ने हमको ड्यूटी दिया पहले मास्टर ही दिया था बच्चों को पढ़ा रहा था अभी ड्यूटी दिया वॉचमैन बनाया अभी देखता हूँ कौन ये राम मंडी का सब अच्छे ढंग से इस्तेमाल करो ने ये सब तुम्हारा ही है सब ही तुम्हारा है अच्छे ढंग से इस्तेमाल करो इनको सोच समझ के उठाओ सब कुछ लो ऐसे सब इस्तेमाल करो खाओ पियो हरो फरो चैन से भजन सुमरिन करो पर इनमें कोई बगाड़ तो नहीं करे न बगाड़ जो किए जाते हैं इनके लिए ही हमको दी गई हुई कि देखो भाई इसमें कोई टेढ़ापन से तो नहीं चलता है हाँ किसी की दृष्टि में तो कुछ दूसरा नहीं है ही कर रहे हैं हम ड्यूटी बजा रहे हैं जैसे आप ड्यूटी बजा रहे हो गुरुदेव की इनके वचन पे आप बीज पूर्णिमा के दिन सब कुछ छोड़ के इधर आ जाते हो तुम्हारी कितनी बड़ी जायदाद है कितनी बड़ी मिलकत सब छोड़ के बच्चे परिवार को सबको भगवान के भरोसे गुरुदेव के भरोसे छोड़ के आप इधर आ जाते हो बीज और पूर्णिमा जल्दी जल्दी आप सोचते हो अभी बीज कब आएंगी जब बीज आए तो सोचते हो कभी पूर्णिमा कब आएंगी ऐसे ये सब मंत्र है गुरुदेव ने दिए हुए हैं, अपना कुछ नहीं है जो कुछ है सो गुरुदेव का ही है अपन खाली हो गए तो गुरुदेव ने अंदर में ये मंत्र का बीज बो दिया कि तन मन धन तीनों तुम तुमने मेरे को दे दिया ने अब मैं तेरे भीतर में मंत्र का बीज रोपता हूं इसको अच्छे ढंग से संभाल मैं तुम्हारा तन मन धन तीनों को मैं संभालूंगा तू ये मंत्र को संभाल मैं तेरे तन मन धन तीनों को मैं संभालूंगा तेरे बॉडी का रक्षा मैं करूंगा तेरे धन की रक्षा भी मैं करूंगा और तेरे मन को शुद्धि भी मैं दूंगा मगर तू ये मंत्र को अच्छे ढंग से संभाल इसको तू संभालेगा तो इन तीनों को मैं संभालू तेरा ही तेरा ड्यूटी मैं करूं मेरा तुम ये भगवान का रिश्ता है गुरु लोग का रिश्ता है इनको अच्छे ढंग से संभालना चाहिए और सत्संग है ने, वो तो इनका जैसे अपन भूख लगे तो कुछ ढूंढते हैं है, है परमात्मा का ये आत्मा का खोरा कह आत्मा इनको सत्संग को चुनता है जैसे हंस है ना मोती चुनता है ऐसे आत्मा है हंस है और सत्संग के मोती चुन चुन को लेता है फिर वो मोती चुने के बाद दूसरा नहीं चुन सकता जो मोती चुनता है दूसरा नहीं ऐसे आप सब आत्मा हो हमारे गुरु भाई परिवार हो और आप सब को बड़ी प्रसन्नता मिले और आप सब भाई बहन सब गुरु भाई हमारे लगे हुए संबंध से जोड़े हुए संबंध से बड़े भारी तीव्र गति से साधक गति से हाँ आप ईश्वर के परमात्मा निष्कलंक रूप जो सदगुरु परमात्मा रूप माने गए हैं उनके द्वार पे जल्दी जल्दी जाके पहुंचो और प्रसन्नता पाओ सबको नमस्कार धन्यवाद हे जगदम्बा મા ભવામી શરણે લેજે હે જગ પાદ્ય આદ્ય ஆதி ஆதிநாதி அர்ஜி அம்பா उर्मा धर जे हे जग जनने हे जग जनने तू तो जगदम्बा मां भवानी તારે શરણે લેજે માં ભવાની મા ભવાની તારે શરણે લેજે હે જગજનની

પર્વત જેવડું દુઃખ કદાચ એવડો ડુંગરો દુઃખ નો ઉતરી પડે અમારી ઉપર તો હે માં સુનિયે ભલે रोआने बे मने रोवाने बे आंसू दे जे हे जग जननी है जगदम्बा भवानी भवानी मां भवानी तारे शरण ले जे है जननी है जगदम्बा है जगदम्बा है जगदम्बा તમ કોઈનો આનંદ પામે મા કોઈ કોઈના આત્માને આનંદ મળતો હોય તો ભલે સંતાપે મુજિયા તમને ਮਨੇ ਕੰਟਕ ਦੇ ਮਨੇ ਓਲੜਾਏ ਨੇ ਐ ਜਗ ਜਨਨੀ ਐ ਜਗ ਦੰਬਾ મા ભવાની ભવાની મા ભવાની તારે શરણે લેજે હે જગજનની Show number no, ਹੈਨੇ ਪੜੀ ਰਹਿਵਾ ਦੇ ਦੇ ਹੈ ਜਗ ਜਨਨੀ ਹੈ ਜਗ ਦੰਬਾ ਮਾਂ ਭਵਾਨੀ ਤਾਰੇ ਸਰਣੇ ਲੈ ਜੇ ਹੈ ਜਗ ਜਲ ਲਈ ਰੂਪ ਬਨੋ मा, आ जीवन मारू सुगंधित कर दे आजीवन मारू मा सुगंधित कर्जे हे जग जननी ਉਜਗਦੰਬਾ ਮਾ ਭਵਾਨੀ ਤਾਰੇ ਸਰਨੇ ਲੇ ਜੇ ਐ ਜਗ ਜਨਨੀ शक्ती दे, दे मां be there <laughs> होवे मने तारे खोड़े लेजे मने मा, मा, मने मने तारे खोड़े ਲੇ ਜੇ اے جگ ਜਲਨੀ ਤੂੰ ਜਗ ਦੰਬਾ ਮਾਂ ਭਵਾਨੀ ਤਾਰੇ ਸਰਣੇ ਲੈ ਜੇ शक्ति आदि अना ਰਜੀ ਅੰਬਾ ਅਰਜੀ ਅੰਬਾ ਤਾਰਾ ਉਰਮਾ ਦਰਜੇ ਐ ਜਗ ਜਨਨੀ ਤੂੰ ਜਗ ਦੰਬਾ ਐ ਜਗ ਜਨਨੀ ਹੇ ਜਗ ਜਨਨੀ ਹੇ ਜਗ ਦੰਬਾ ਹੇ ਜਗ ਜਨਨੀ ਜਗਦੰਬੇ